नमामि आयुर्वेद। प्रिय दर्शकों, यदि आपको बलगम के साथ खांसी आने की समस्या, खांसते वक्त छाती में दर्द होना, सांस फूलना इत्यादि समस्याएं हैं तो इनके लिए आज एक सरल आयुर्वेदिक उपचार मैं आपके साथ साझा करूंगा। यदि आप वासावलेह को एक एक चम्मच की मात्रा में सुबह और शाम के खाने से पहले दूध के साथ उपयोग करते हैं, ऐसा उपयोग निरंतर 2 से 3 सप्ताह तक करने से आपको निश्चित रूप से लाभ की प्राप्ति होगी। लेकिन अगर आपको पूर्ण लाभ ना हो तो नीचे दिए गए नंबर पर हमें संपर्क कर अपना पूर्ण इलाज करवाएं। धन्यवाद।